ये मेरे मोहल्ले की वो गली है जिसमें मेरी जिंदगी बर्बाद हुई है। मेरे दोस्त शायरी सुनो, शायरी सुनो कि मैं छत पर जाता तो वो भी छत पर आती थी, देखकर मुझे आंखें नीची कर कर मुस्कुराती थी। कि मैं छत पर जाता तो वो भी छत पर आती थी, देखकर मुझे आंखें नीची कर कर मुस्कुराती थी। मेरी मुस्कुराहट को उसने तोड़ दिया, कि मेरी मुस्कुराहट को उसने तोड़ दिया, बनाकर अपना मुझे उस मोहल्ले वाली ने छोड़ दिया। बताओ